हेलो एंड आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस आरजू चैनल में, हमारे और हम सभी के इस आरजू चैनल में। तो एक और ये गैजेट है जो कि फिर से ये है लेनोवो की तरफ से, और ये लीजियन सीरीज़ का है। ये कीबोर्ड है, ये गेमिंग कीबोर्ड है जो कि RGB लाइटिंग के साथ आता है। और इस लेनोवो के गेमिंग कीबोर्ड का मॉडल है लेनोवो लीजियन K200 बैकलिट गेमिंग कीबोर्ड। और यहाँ पे कुछ और हाइलाइट्स वगैरह मेंशन किए हुए हैं। LED बैकलाइट 3 कलर, 3 कलर का ये लाइट है कीबोर्ड के नीचे लगा हुआ। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। वैसे आपको इसका लुक ओवरऑल आपको दिख रहा होगा, इस बॉक्स पे बना हुआ है। और पीछे के साइड में भी ऐसे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर क्या क्या है वो हम देखते हैं। तो इसको यहाँ से पहले ओपन करते हैं, तो ये, और यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे तो ये बॉक्स ओपन हो गया। और हर बार की तरह इस बार भी सबसे पहले आपको मिलेगा ये सर्विस सपोर्ट एंड वारंटी इंफॉर्मेशन। तो इसको भी साइड में रखते हैं। और ये इतना बड़ा सा जो है इसका यूज़र मैनुअल है, तो इसको पढ़ना इम्पॉसिबल है और ज़रूरी भी नहीं। तो चलिए इसको हम ऐसे निकालते हैं। यहाँ पे जो है ये केबल दिया हुआ है, और ये बॉक्स जो है देखिए ये खाली हो गया है। तो इस बॉक्स को हम साइड में रखते हैं। और यहाँ पे बबल्स रैपर भी दिया हुआ है प्लास्टिक का, इसको हटाना पड़ेगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये कुछ ऐसा कीबोर्ड है। और वेट इसका काफ़ी हमको लग रहा है, क्योंकि ये गेमिंग कीबोर्ड है और बैकलिट के साथ आता है, तो इसमें हार्डवेयर भी बहुत ज़्यादा होंगे, इसलिए काफ़ी वेटेड भी लग रहा है हमको। और ये आपका कीबोर्ड कुछ ऐसा है, ये लुक है इसका, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है लीजियन का ब्रांडिंग किया हुआ है, लीजियन बाई लेनोवो। और चलिए ये इसका ये केबल है, USB केबल, बैकलिट कीबोर्ड है। तो चलिए हम आपको लगा कर दिखाते हैं लैपटॉप में कैसा ये बैकलिट इसका लाइट चल रहा है। तो ये देखिए ये जल रहा है अभी रेड कलर का। इसको आप खुद से कस्टमाइज़ कर सकते हैं कौन कौन सा कलर जलेगा। ये माउस में जैसे जलता है वैसे ऑटोमेटिक भी कर सकते हैं आप, और खुद से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है आप यहाँ पे लॉक जो करते हैं, कैप लॉक कीजिएगा तो यहाँ पे ये लाइट जलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कैप लॉक, उसके बाद में नंबर लॉक और स्क्रॉल लॉक यहाँ शो करेगा तीनों। तो कुछ ऐसा ये कीबोर्ड है जो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और पीछे में यहाँ पे देखिए ये होल्डिंग स्टैंड इसका दिया हुआ है, आप इसको यहाँ से ऐसे ओपन कर सकते हैं। और कुछ इस तरह से हमें इसका डिज़ाइन, बिल्ड क्वालिटी और ये जो बैकलिट लाइट जो है वो हमें काफ़ी अच्छा लगा। वैसे हमें लीजियन सीरीज़ का, लेनोवो की तरफ से जो लीजियन सीरीज़ आता है उसका सभी प्रोडक्ट जो है लीजियन सीरीज़ का हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए हमने सिर्फ लीजियन सीरीज़ का लैपटॉप भी लिया, हेडफोन, माउस और कीबोर्ड तीनों। तो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में बताएं। और अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे आरजू चैनल को सब्सक्राइब करें, और हो सके तो हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो भी करें। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।